अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। छोटे बच्चों की खांसी को ख़त्म करने के लिए आज मैं बहुत ही उम्दा रेमेडी आपको बताऊंगी। जिन बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है, उनके सीने में बलगम जमी होती है, वो बलगम को निकाल नहीं पाते और खांसी शदीद होती है। रात के टाइम तो बहुत ज़्यादा शिद्दत की खांसी होती है और बच्चे सुकून से नहीं सो पाते। ऐसी सूरत में आपने मेरी इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। इस रेमेडी में आपने किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है? दालचीनी का आप इस्तेमाल करेंगे और आपने दूसरी चीज़ जो लेनी है वो है पान के पत्ते की डंडियाँ। डंडियाँ जो हैं वो आपने पान फरोश के दुकान से ले लेनी है, क्योंकि वो ज़ाया कर देते हैं, फेंक देते हैं और पत्ते जो है पान के इस्तेमाल करते हैं। वो डंडियाँ आपके लिए बहुत कीमती हैं। वो डंडियाँ आपने लेनी है 7 अदद। अब आपने 1 गिलास पानी लेना है और इसके अंदर आपने दालचीनी का 1 टुकड़ा यानी कि 2 इंच का टुकड़ा, आपने ये देख रहे हैं छोटा टुकड़ा है, और इसके आपने छोटे छोटे टुकड़े करके पानी के अंदर डाल देना जो आपने 1 गिलास पानी लिया है। उसके बाद आपने वो 7 डंडियाँ भी जो है पान के पत्ते के लिए हैं वो भी डाल दें। फ्लेम को कम रखिएगा और इसको पकने रख दें। जब अच्छी तरह ये देखें पानी पक गया है, आधा गिलास रह गया है, आपने इसको छान लेना है। नीम गर्म बच्चे को पिलाना है सुबह और शाम। और इसी तरीके से आपने इसको 1 हफ्ते लाजमी आपने मुसलसल आप बच्चे को पिलाते रहिए। रोज़ाना आपने इस बच्चे को ये दवाई पिलानी है जो बीमार है, जिसको खांसी है बहुत ज़्यादा, और तो बलगम भी इससे निकलेगी और खांसी के ज़रिए, और बच्चे को खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। 1 हफ्ते के अंदर अंदर आपको इतना अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा कि आप खुद खुश हो जाएंगे कि बच्चे को खांसी जैसे थी ही नहीं, और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसको बनाएं, इस्तेमाल करें, दूसरे लोगों को मेरी वीडियो शेयर करें। यह रेमेडी आपको मायूस नहीं करेगी। वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे मेरी बताई रेमेडी आप लोगों को कैसी लगी, और दूसरे लोगों जब वीडियो शेयर करेंगे तो उन बच्चों को फ़ायदा होगा जिनकी माएँ जो बहुत ज़्यादा परेशान है, तो वो आपके लिए दुआ गो होंगी। तो आपने इसी तरह ही इस्तेमाल करनी है जिस तरह मैंने आपको बताया है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिले। अगर आप कोई नुस्खा नहीं बना सकते या असली दवाइयाँ आपको नहीं मिल पा रही तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें। इसके साथ ही बाजी को इजाज़त दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।